औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सलीम अहमद और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सिटी ऑटोज। आज जो हमारे पास गाड़ी आई है वो गाड़ी है निशान डेज। कस्टमर ने हमें ये बताया कि इसके अंदर कुछ इंजन में आवाज आ रही है, इंजन नॉइज है इसके अंदर। आज हम आपको वही दिखाने वाले हैं, तो चलिए गाड़ी की तरफ चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि आवाज को किस तरीके से डायग्नोस किया जाता है। चलिए तो दोस्तों हम गाड़ी की तरफ आए और हम नेशर स्विच वगैरह लगाते हैं, गाड़ी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मसला है। यहाँ हल्की सी आवाज़ महसूस हो रही है। इंजन की तरफ देखते हैं, शायद अगर कैमरे में आपको आवाज़ आ जाए तो आप देख सकते हैं। आवाज़ तो इसमें महसूस हो रही है, तो हम इसकी बेल्ट उतारते हैं। बेल्ट उतार के देखते हैं कि ये बाहर की आवाज़ है या इंजन के अंदर की आवाज़ है। तो इसकी मुझे ये बोर्ड लगा हुआ है, ऊपर बोर्ड लगा हुआ है, इन दोनों बोर्ड को खोलने के बाद जनरेटर को और वाटर बॉडी को दोनों को हाथ से घुमा के चेक करूँगा। तो फाइनली हमने इसकी बेल्ट को खोल लिया है। खोलने के बाद मैं इंजन को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। साउंड पे ध्यान देना है, साउंड क्या कह रहा है। अभी ये देख लें, सारी पुलियां अभी फ्री हैं। सबसे पहले मैं इंजन को स्टार्ट करूंगा कि आवाज इंजन के अंदर से तो नहीं है। फाइनल आप लोगों को आवाज आ रही होगी, मैंने इंजन को स्टार्ट कर लिया है। अभी सिर्फ इसकी मेन पुली घूम रही है इंजन के अंदर। बाकी ये देखें, ये भी पुली, इसकी जनरेटर वाली पुली जो डायनो वाली है वो भी रुकी हुई है, वाटर बॉडी वाली भी, कंप्रेसर वाली भी। इंजन के अंदर माशाल्लाह से कोई साउंड नहीं है। ये अब हमने इसका जनरेटर खोला है और इसके अंदर बेरिंगों की आवाज़ है। इसके अंदर बेरिंग इंशाल्लाह इसके रिप्लेस करेंगे। और दूसरा जो है ये इसका वाटर पंप है, तो ये वाटर पंप है, तो वाटर पंप के अंदर भी इसकी नॉइज है, तो ये वाटर पंप भी इंशाल्लाह इसका चेंज करेंगे। अभी हम इसको खुलवा लेते हैं। इसको इंशाल्लाह हम रिप्लेस करेंगे। इसमें हल्की सी नॉइज़ आ रही है जो हमें महसूस हो रही है, लेकिन आपको नहीं आएगी, लेकिन हमें हाथ में महसूस हो रही है। तो चलिए फिर कल इसको इंशाल्लाह अर्ली मॉर्निंग इसको रिप्लेस करेंगे। तो दोस्तों हमने ये डायग्नोस किया था कि इसके अंदर ये इसका वाटर पंप, जिसको वाटर बॉडी बोलते हैं, ये हमने काबली मंगाया है दूसरा, और ये इसका ओल्ड है जो ख़राब है। और इसके अंदर हमने इसके बेरिंग, जिसकी आवाज़ कर रहे थे, इसके बेरिंग हमने डलवाए दोनों। अभी ये बिल्कुल माशाल्लाह बिल्कुल सेट है। ये इसके बेरिंग रखे हुए हैं, ये दोनों बेरिंग इसके अंदर चेंज किए। अब हम इसको गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करेंगे और इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे कि इसके अंदर नॉइज़ है या नहीं है। तो उम्मीद तो मैं ये करता हूँ कि इंशाल्लाह ताला इसकी नॉइज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। चलिए तो गाड़ी की तरफ, और हम इसको इंस्टॉल करते हैं।
आगे बटा तो रोना नहीं है, हारन गिटार कौन सा चलो स्टार्ट करो। माशाल्लाह ये इंजन स्टार्ट हो चुका है और इसमें किसी किस्म की कोई भी नॉइज़ नहीं है और हम इस काम में सक्सेसफुल हो चुके हैं और इंशाल्लाह ताला ये हम कस्टमर को हवाले करेंगे। उसकी पहले पूरी फिटिंग करते हैं और फिटिंग करने के बाद इसकी टेस्ट ड्राइव करेंगे। टेस्ट ड्राइव करने के बाद हम इसको कस्टमर के हवाले करेंगे। हेडलाइट ऑन करो। दोस्तों आपने देखा कि इसका मसला हमने किस तरीके से हल किया और माशाल्लाह अब ये गाड़ी जो है बिल्कुल साउंड प्रूफ हो चुकी है और इस गाड़ी वाला जो है बहुत ज़्यादा परेशान था कि ये शायद मेरा इंजन में काम निकल गया है। तो स्टेप बाय स्टेप अगर आप आवाज़ को चेक करेंगे और एक एक चीज़ के हिसाब से उसको चेक करेंगे तो ये इंशाल्लाह ताला फॉल्ट आसानी से पकड़ा जाता है। तो मेरे कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि काम को स्टेप बाय स्टेप किया जाए, तसल्ली से किया जाए, इसके अंदर कोई गलती की गुंजाइश नहीं हो। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप उसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको पता हो सके। अस्सलाम वालेकुम।